कोल्ड ड्रिफ नामक कफ सिरप सेवन करी मध्य प्रदेश रे 11 शिशुंकर मृत्यु पर औषध सेवन परामर्श देथिबा डाक्तर गिरफ होइछन्ति। छिंदवाड़ार क्लिनिक पारासियार शिशु डाक्तर प्रवीण सोनी को पुलिस गिरफ करिछि। एथिसहित मध्य प्रदेश सरकार श्रीशान फार्मास्यूटिकल नामक कंपनी विरोध रे रुजु करिछन्ति मामला। ए फार्मा कंपनी कोल्ड ड्रिफ कफ सिरप प्रस्तुत करिथाय। ए कंपनी अछि तमिलनाडुर कांजीपुरम जिल्ला रे। सेपटे कंपनी विरोध में कड़ा एक्शन हेबाकु तमिलनाडु सरकार को सेंट्रल ड्रग स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन अनुरोध करिछि। एने विधिबद्ध भाव में चिठी मध्य लेखाजिबो। सेपटे प्रसंग में केंद्र स्वास्थ्य सचिव समस्त राज्य केंद्र शासित अंचल स्वास्थ्य सचिव ड्रग कंट्रोलर सहित वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग रे कथा हेबे। कफ सिरप व्यवहार और प्रस्तुति नहीं से कथा हेबे। 11 शिशुंक मृत्यु पर कोल्ड ड्रिफ कफ सिरप को 11टी राज्य बैन कर सारे। एथिरे 48.6% डाइथिलिन ग्लाइकल नामक एक पदार्थ रही। बहुत विषाक्त तेणु ये कफ सिरप सेवन कर शिशुंकर मृत्यु होता जमापड़ी। आगु 10टी राज्य औषध को बैन करने केरल निषेध करिछि। यार बिक्री बंटन उपरे निषेधादेश जारी करिसेंति केरल सरकार। मध्य प्रदेश और राजस्थान में औषध व्यवहार कर 11 शिशुंकर भी मृत्यु होता अभियोग होइछि। तेबे कोल्ड ड्रिफ नामक कफ सिरप मृत्युर कारण एवं ए कफ सिरप को मध्य अनेक राज्य सरकार यहाँ बैन करिसेंति। किंतु केमिति ए कफ सिरप चलीथिला एवं डॉक्टर यहाँ प्रेस्क्राइब करिले ताकु नै गोटे बड़ प्रश्नवाची सृष्टि होइछे।